अब समझ में ना आ रही। और काम करेंगे। हम चार हैं, चार सदस्य हैं हम। हाय गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय ब्लॉग। तो भाई आप बज रहे हैं सुबह के 7 और गाइस सुबह का स्टार्ट करते हैं। ब्लॉग मैंने क्यों किया, क्योंकि गाइस मैं करने वाला हूँ 24 नो साइलेंट, यानी कि कीप साइलेंट करना चाह रहा हूँ मैं 24, यानी कि मैं 24 घंटा तक कुछ नहीं बोलूँगा, किसी से बातें नहीं करूँगा। सिर्फ बातें करूँगा तो हाँ हूँ इशारे से बातें करूँगा और मम्मी पापा इनको और लखन इनको समझनी पड़ेगी, समझ लेंगे मेरी गूंगी गूंगी बात है। जाएंगे तो कैसे मतलब कि मैं बोलूँगा ना, नो करूँगा, बस गाइस इतना करूँगा, समझ लेंगे कि मैं कहाँ मांग लूँ कहाँ ना मांग रहा हूँ। क्यों बाबा दे देंगे। हाँ मम्मी जब भी करूँगा चालू फिर मैं समझ जाएंगे तो समझ देंगे रूटीन की अच्छा कर दी। तो गाइस समझने वाले समझ जाएंगे। और देखो इधर ही मेरी चाय, पहले चाय पीते फिर नहाते। जब वो 24 का चैलेंज नहाते स्टार्ट कर दूंगा, क्योंकि नहाऊंगा धोऊंगा वैसे भी गूंगा रहूँगा। और लखन तो एक बार पूछ लेता हूँ वो हामी भरेगा कि नहीं भरेगा, तब करूँगा चालू में। गाइस हमारी पूजा हो चुकी है पूरी, है ना। अब यहाँ से जाकर नहीं वो 24 साइलेंट वाला ब्लॉग बनाऊंगा मैं, यहाँ से जाकर वहाँ बनाऊंगा, क्योंकि अभी तक मैंने वो स्टार्ट नहीं किया, क्योंकि मैं पूजा वूजा करूँगा बोलूँगा उसमें थोड़ा गाना, पर यहाँ से जाते तुरंत चालू कर दूँगा गाइस। इनका आशीर्वाद होना चाहिए कि ताकि मैं जल्दी जल्दी वायरल हो जाऊँ। होंगे भाई, कभी टाइम आए वो होंगे। मैं आ चुका हूँ मंदिर पे से घर। अब करता हूँ, पहले एक टमाटर खा लेता हूँ जब साइलेंट बारह, देखो अब खा लेता हूँ थोड़ा जब साइलेंट होऊंगा। करा रहो सब्जी, सब्जी बेसन की। खा लियो। पापा लखन बोलो, पापा बोलो दुकान भगो। पेप्सी पीवे वो पेप्सी पीवे। घूम के आ रहा है।
पाँच बज गए, 5 बज गए, 5 बज गए। मैं यहाँ से वरण तेरे पापा माँ से वरण 5 बज गए, 5 बज गए। मैं यहाँ से वरण तेरे पापा माँ से वरण काम करेंगे। लखन गए हुए दुकान पे। 5 बज गए। अब समझ में ना आ रही यार, अब समझ में ना आ रही। और काम करेंगे। हम 4 हैं, 4 सदस्य हैं हम। 5 हैं ये। 5 है ये। 5 है।